अगर सुबह उठते ही आपके पास काम है तो यकीन मानो ऊपर वाला आप पर बहुत मेहरबान है। तो इस बात की शिकायत मत करो कि बहुत काम है, बल्कि शुक्रिया अदा करो कि ईश्वर ने आपको खाली नहीं बिठा रखा, क्योंकि खाली बैठना यकीन मानो थकान से ज्यादा जानलेवा होता है। और इस बात को भी समझो कि परमात्मा जिम्मेदारियां उन्हीं के कंधों पर डालता है जिनमें उसे लगता है कि उन जिम्मेदारियों को संभालने की आपकी काबिलियत है। सो एक प्यारी सी मुस्कान के साथ अपने काम की